गुड मॉर्निंग बेटा. इन द लास्ट क्लास वी वर डिस्कसिंग अबाउट द सम ऑफ एन टर्म्स ऑफ द एपी. वी हैव डिस्कस्ड फ्यू क्वेश्चंस रिलेटेड टू दैट. नाउ लेट्स स्टार्ट विद द क्वेश्चन नंबर. डू यू वांट मी टू डिस्कस एनी ऑफ द क्वेश्चन फ्रॉम 1 to 14? अदरवाइज वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द नेक्स्ट क्वेश्चंस. यस, डू यू हैव एनी डाउट इन क्वेश्चन नंबर 1 to 15? I can discuss it if you want me to discuss any of these questions. Otherwise, we are going to start with the next question, number 15. A contract on construction job specifies a penalty for the delay of completion beyond a certain date. 200 rupees for the first day, 250 for the second day, 300 for the third day. ठीक है? अगर 1 day का delay होता है तो आपने 200 की penalty देनी है. सेकेंड डे दो दिन का डिले हो जाता है तो 250 रुपीज देनी है टोटल. ठीक है, थर्ड डे 300 रुपीज. अब आपने ये देखा यहाँ पे ये सीरीज फॉर्म हो रही है, 200, 250, 300 एंड सो ऑन. द पेनालिटी इज इंक्रीजिंग द ईच प्रीसीडिंग डे, मीन्स ऑन ईच सक्सीडिंग डे द पेनालिटी इज इंक्रीजिंग बाय 50. सो हेयर फर्स्ट टर्म इज 200, बी इज योर 50. हाउ मच मनी द कॉन्ट्रैक्टर हैज टू पे फॉर द पेनालिटी इफ ही डिलेड फॉर टोटल 30 डेज. अगर टोटल 30 डेज का डिले होता है तो कितनी पेनालिटी पे करनी पड़ेगी. मीन्स यू हैव टू फाइंड द सम ऑफ 30 टर्म्स. First term is given, but the last term is not given. If it was given, then you can use the formula n by 2 first term plus last term. But here you have to use 30 by 2, 2a plus n minus 1 into d. D is 50. ठीक है? 15, 400, इसे multiply कर दो. प्लस करके मल्टीप्लाई करके दैट विल बी द टोटल पेनालिटी फॉर 30 डेज दैट द कॉन्ट्रैक्टर हैज टू पे. एनी डाउट बेटा? यस चियांग. Yes, listen, the sum of 7 terms is given as 49 and sum of 17 terms is given as 289. Now the sum of 7 terms, 7 term means you will apply the formula 2n by 2, 2a plus n minus 1 into d is equal to sn. This formula we are going to use here. S7 means the sum of first 7 terms. And S17 means the sum of first 17 terms. So you will take 7 by 2. 2A will be same. N is 7. 7 minus 1 is 6. Is equal to 49. 2A plus 6D. This 7 by 2 you will shift on this side. It will become reciprocal 2 by 7. 2 by 7. 7, 7 is a 49. Answer on right hand side is 14. Now, have you noticed this thing? 2 is common. So after taking 2 common, you are left with this thing. You have got first equation. Shriyank, is it okay? Aditya? Now let's apply the formula for this. 17 by 2, 2a plus n minus 1. 17 minus 1 is 16d is equal to 289. 2a plus 16d is equal to 289 into 2 by 17. 17 2s are 34. 2a plus 16d. Take 2 common. This is your second equation. Now, what you will do? You will solve these 2 equations and get the value of a and d. That will give you a and d. And the next is, you have to find the sum of n terms. That is n by 2, 2a plus n minus 1 into d. Yes, after solving this, what you will get? D as 2, a as 1. Yeah, aapke paas.
Now use this value here and get the sum of n terms. N by 2, value of a is 1, n is same, b is 2. Solve this. This is 2n minus 2. This is n by 2. We cancel. N by 2 into 2n. 2 will cancel. N into n is n square. Any doubt, Chiang, Aditya? Okay. Actually, this question is very important. If you saw previous year question paper, you must get this question in the exam. ठीक है, एक क्वेश्चन इस टाइप का और आता है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है. सुनो, इधर आपने ये चीज नोट करी है कि ये 7 टर्म्स का सम है, ये 17 टर्म्स का सम है. तो ये जो 7 टर्म्स है वो इसी का पार्ट है. एक क्वेश्चन और आता है ऐसे कि पहली 7 टर्म्स का सम इतना है, नेक्स्ट 7 टर्म्स का सम इतना है. वो क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, एक्स्ट्रा बुक में सर्च करना, आपको मिल जाएगा. एक्चुअली इसमें 17 टर्म्स में ये 7 कंटिन्यू हो रही है, इसमें कंटेन है. लेकिन जिस क्वेश्चन की मैं बात कर रही हूँ उसमें ऐसा नहीं है. उसमें A1 से लेके A7 का सम अलग है, A8 से लेकर A15 तक का सम अलग दे रखा है. तो यहाँ पे फर्स्ट टर्म A1 है, लेकिन जो सेकंड वाला सम होगा उसमें जो फर्स्ट टर्म होगी वो A8 होगी. ठीक है, वैसे क्वेश्चन की मैं बात कर रही हूँ. आप एक्स्ट्रा बुक में ये क्वेश्चन आज सर्च करना. ठीक है, मैं भी देख लूंगी, अगर मुझे मिलता है तो मैं बता दूंगी आपको. क्वेश्चन नंबर 16 देखो, ये भी इजी है. आपके पास 700 रुपीज है, 700 रुपीज को 7 प्राइजेस में डिस्ट्रीब्यूट करना है, कैश प्राइजेस में. हर प्राइज की जो वैल्यू है दैट इज 20 लेस देन द प्रीवियस वन, प्रीसीडिंग प्राइज. सपोज फर्स्ट प्राइज की वैल्यू ए है, तो नेक्स्ट की वैल्यू क्या होगी? ए माइनस 20. नेक्स्ट की वैल्यू क्या होगी? ए माइनस 40, ए माइनस 60, ए माइनस 80, ए माइनस 100 और ए माइनस 120. इज इट सो? यस, लिसन, देयर आर टोटल 200 रुपीज एंड दोज हैव बीन डिस्ट्रीब्यूटेड इन 7 प्राइज मनी एंड द वैल्यू ऑफ ईच प्राइज इज 20 लेस देन द प्रीसीडिंग वन. अगर फर्स्ट प्राइज की वैल्यू ए रुपीज है तो सेकंड की वैल्यू ए माइनस 20. इसमें से प्रीसीडिंग वन कह रहा है ना, मतलब पहले में से 20 लेस. इसमें से 20 माइनस करोगे ये आएगा, इसमें से 20 माइनस करोगे ये आएगा, फिर 20 लेस करोगे ये आएगा. तो 1 by 1 यू आर गोइंग टू रिड्यूस 20 फ्रॉम द प्रीवियस वन. तो ये 7 प्राइजेस आ गए. अब देखो इधर, मैंने तो ये सीरीज बना दी. ये कोई कंपल्सरी नहीं है कि आपने सीरीज बनानी है, आप बिना सीरीज के भी कर सकते हो. देखो इधर, Sn क्या है? n by 2, 2a plus n minus 1 into d. ये कितना है? 200. प्राइजेस कितने हैं? 7. आपने एक्चुअली करना क्या है? ईच वैल्यू निकालनी है ईच प्राइज की. फर्स्ट टर्म क्या है? a. 7 प्राइजेस हैं, डिफरेंस कितना है? 20. ठीक है, ये सीरीज फॉर्म करो या ना करो, इट इज अप टू यू. अगर आप ये सीरीज फॉर्म करते हो तो फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, सबका सम करके इक्वल टू 700 कर दो, वहां से भी आ जाएगा. और सीरीज लगानी है, अगर फॉर्मूला लगाना है तो आप ऐसे भी कर सकते हो. अगर ये फॉर्मूला लगाना है तो सीरीज नहीं लिखनी, डायरेक्ट कर लेना है. फर्स्ट टर्म मिसिंग है, एन 7 है, डी 20 है, बस फॉर्मूला लगा देना. ठीक है, एस एन दिया हुआ 200, ये फॉर्मूला लगा देना. ठीक है, या तो ये मेथड है या सीरीज फॉर्म करके सबका सम करके इक्वल टू 200 कर देना, वहां से ए आ जाएगा, वो भी ठीक है. यहां से सॉल्व कर लो, ये इधर चला जाएगा 200 इंटू 2 अपॉन 7, यहां से क्या आ जाएगा? 6. ये क्या आ जाएगा? 120. 400 अपॉन 7, ये प्लस हो रहा है, इधर आके माइनस हो जाएगा, यहां से ए आ जाएगा. यहां से क्या आ जाएगा? ए. अगर ए आ गया आपके पास तो आप यहाँ पे ए की वैल्यू पुट कर देना, सीरीज आपके पास सारे प्राइस बनी आ जाएगी. सपोज ए की वैल्यू 160 आ रही है, मुझे नहीं पता क्या आ रही है, मैंने वैसे लिखा है. सपोज ए की वैल्यू 160 आ रही है तो जरूरी नहीं इसमें पुट करना, इसमें से 20 माइनस कर लो, फिर 20 माइनस कर लो, फिर 20 माइनस कर लो, ऐसे माइनस करते जाओ, तो ये आपके पास 7 प्राइजेस आ गए. ऐसे भी चल सकता है. ठीक है, Either you will form this series or you will directly apply the formula. Got it? Got it?
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इन अ स्कूल स्टूडेंट्स थॉट ऑफ प्लांटिंग इन एंड अराउंड द स्कूल टू रिड्यूस एयर पॉल्यूशन, प्लांटिंग ट्रीज है। फर्स्ट क्लास के, हर क्लास के ना, फर्स्ट क्लास वन ट्री प्लांट करेगी, सेकेंड क्लास टू ट्रीज, थर्ड क्लास थ्री ट्रीज, इस तरह से ट्वेल्थ क्लास विल प्लांट 12 ट्रीज, इस तरह से है, ठीक है। अब आपके पास ईच क्लास हैज द सेक्शन, एक मिनट, कितने सेक्शंस हैं? थ्री सेक्शंस हैं। देखो इधर बहुत इजी है, फर्स्ट क्लास ने वन प्लांट, सेकेंड क्लास ने टू, थर्ड क्लास ने थ्री, ट्वेल्थ क्लास ने 12, और हर क्लास के थ्री थ्री सेक्शंस हैं, ठीक है। तो आपने ये फॉर्मूला लगा लेना है, ये क्या है, वन टू थ्री से लेकर 12 तक का सम है, सम ऑफ एन नेचुरल नंबर है, ठीक है। आप बता सकते हो सम ऑफ एन नेचुरल नंबर का सम क्या होता है? लिखा हुआ है बुक में पेज नंबर 111 पे, द सम ऑफ फर्स्ट एन पॉजिटिव इंटीजर्स इज एन इंटू एन प्लस 1/2, ये फॉर्मूला है, ठीक है। ये एन फर्स्ट एन पॉजिटिव इंटीजर्स का सम का फॉर्मूला है, बट द कंडीशन इज द नंबर शुड बी इन कॉन्टिन्यूटी, नथिंग शुड बी मिसिंग फ्रॉम देम, गॉट इट, देन ओनली यू विल बी एबल टू अप्लाई दिस फॉर्मूला। एक तो या तो आप एस एम का फॉर्मूला लगा दो या आप ये फॉर्मूला लगा दो, आंसर विल बी सेम, ठीक है। चलो ये फॉर्मूला लगाते हैं, बिकॉज वी आर हियर टू लर्न द न्यू थिंग्स। थ्री विल बी सेम, एन कितना है 12, 12 टर्म्स है ना, एन कितना है 12 अपॉन 2, चलो सॉल्व कर लो, ये कटिंग करके 6 आ गया, 6 थ्री जा 18, 18 और ये कितना हो गया 13, करो मल्टीप्लाई, ये आंसर आ जाएगा, क्लियर। अगर आप एस एन का फॉर्मूला लगाते हो तब भी सेम है, मैं लिख के दिखाऊं आपको, एन बाय टू फर्स्ट टर्म प्लस लास्ट टर्म, एल भी लिख सकते हो, फर्स्ट टर्म कितनी है 1, लास्ट टर्म कितनी है 12, चेक कर लो, यही आ रहा है, एन कितना है 12, देखो सेम आ रहा है, ये देखो ये सेम है, ये लो ये सेम है, चेक कर लो 12, ये रहा 12, 12 प्लस 1 सेम है, अपॉन 2 सेम है, तो ये फॉर्मूला लगाओ या ये लगाओ एक ही बात है, इट इज द सम ऑफ फर्स्ट एन पॉजिटिव इंटीजर्स। क्लियर है? हाँ जी, रीड आउट द नेक्स्ट क्वेश्चन। यस लिसन, रीड आउट द क्वेश्चन। ए स्पाइरल इज मेड अप ऑफ कंसेक्टिव सेमी सर्कल विद सेंटर अल्टरनेटिवली एट ए बी विद सेंटर ए ऑफ रेडियस 0.5, देन 1, 1.5, 2, डिफरेंट रेडियस आर गिवन टू यू, ठीक है। अब आपको कहता है व्हाट इज द टोटल लेंथ ऑफ द सच स्पाइरल मेड अप ऑफ 13 कंसेक्टिव सेमी सर्कल्स, 13 कंजेक्टिव सेमी सर्कल्स बन रहे हैं, उनकी आपने लेंथ फाइंड करनी है, टोटल लेंथ स्पाइरल की फाइंड करनी है आपने यहाँ पे। अब आपको ये पता है, इधर देखो 13 स्पाइरल बन रहे हैं, इसका मतलब आपके पास जो स्पाइरल्स है, पहले आप एक एक की लेंथ निकालोगे, L1 प्लस L2 प्लस L3 प्लस सो ऑन L13 तक आपने लेंथ फाइंड करनी है। अब जो सर्कमफ्रेंस होती है वो होती है 2πr, अब आपने उसका सेमी सर्कल लेना है तो पाई आर हो जाएगी। तो हम सपोज कर लेते हैं कि फर्स्ट वाले का रेडियस r1 है, सेकंड वाले का रेडियस r2 है, थर्ड वाले का रेडियस r3 है, बिकॉज दे कीप ऑन चेंजिंग, लास्ट वाले का r13 है, पाई कॉमन है, पाई कॉमन ले लो, r1 प्लस r2 प्लस r3 प्लस सो ऑन r13, ये आ गया आपके पास, ठीक है। इसका रेडियस कितना है 0.5, ये कितना है 1, फिर 1.5 एंड सो ऑन, ये कितना है, ये 1 है, ये 1 का हाफ, ये 2 है, 2 का हाफ, ये 3 है, 3 का हाफ, तो 13 का हाफ क्या हो जाएगा 6.5, इज इट सो। तो अब आप इसको सॉल्व कर लोगे, यू विल गेट द लेंथ ऑफ द स्पाइरल, ठीक है। अब यहाँ पे फर्स्ट टर्म ये रही, डिफरेंस 0.5 का है, अगर आप चाहो तो इसे फ्रैक्शन में भी कर सकते हो, इफ यू वांटेड टू कन्वर्ट इनटू फ्रैक्शन लाइक दिस, 1/2, 1, 3/2 एंड सो ऑन, 13/2, ये भी चलेगा, इट विल आल्सो वर्क, पुट द वैल्यू ऑफ पाई हियर और यू कैन लीव द आंसर इन पाई आल्सो।
Is it okay? So this will give you the length of the total spiral. Do you have any doubt? Is it clear? बच्चे आप बोलोगे नहीं, मुझे कैसे पता चलेगा? दिविता, is it clear? इमानी, गरिमा, गुरुसेवक, ओके, लेट्स स्टार्ट विद द नेक्स्ट क्वेश्चन. ये हमने सारे डिस्कस किए हुए हैं, मैं दोबारा डिस्कस कर रही हूँ, उसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर कंटिन्यू करेंगे. मैं ट्राई करूंगी कि कल तक ये चैप्टर फिनिश हो जाए, ठीक है? बाकी देखते हैं कल या परसों तक, जैसे भी हो जाएगा, वी विल स्टार्ट द नेक्स्ट चैप्टर, दैट इज सर्कल. यस, लिसन, नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 19. 200 लॉग्स हैं. They have to be placed in such a manner that first line में 20 logs होने चाहिए, फिर 19, फिर 18 and so on. इस तरह से place करने हैं, पहले सबसे ज्यादा 20, फिर 19, फिर 18 and they keep on decreasing in such a way. ठीक है? तो आपने ये बताना है कि 200 logs को place करने के लिए how many rows are required and what will be the number of logs in the first row. Top row में कितने logs होंगे? First row क्या है? 20. डिफरेंस कितना है? माइनस वन. और Sn कितना है? 200. A कितना है? 20. B कितना है? माइनस वन. चलो सॉल्व करो सारे, इसे सॉल्व कर लो. Sn का फॉर्मूला लगाओ, आपको n मिल जाएगा. Sn का फॉर्मूला लगा लो, n बाय टू, टू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी. इसका फॉर्मूला लगाओ, यहां से n आ जाएगा, दैट विल गिव यू द नंबर ऑफ रोज. That will give you the number of rows. Hurry up, get the number of rows. Then after getting n, you have to find a, मतलब first term. पहले आप n find करो जल्दी से. एन कितना आ रहा है? यहाँ क्या आएगा? 200. एन यू हैव टू फाइंड, ए इज योर 20, 40 बन गया. यहाँ क्या आ जाएगा? एन यू हैव टू फाइंड, डी इज योर माइनस वन. एन इंटू 41 माइनस एन इज इक्वल टू 400. n square minus 41n plus 400 equal to 0. This is the equation. Now you need to find the factors, and the factors will be 25 and 16. Or you can use the quadratic formula as well. n kitna aa jayega? 25 or 16. 25 or 16. अब देखो इधर, आपके पास दो आंसर आ रहे हैं. वी नीड टू चेक द करेक्ट आंसर. ए एन अगर हम लगाते हैं, ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी 20. यहां अगर आप 20 लिख, 25 लिखते हो, 25 माइनस वन 24, डी माइनस वन है. आंसर इज ए एन वी आर गेटिंग एज माइनस फोर, विच इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि ऐसे तो लास्ट में नेगेटिव बच जाएंगे. नेगेटिव मीन्स लॉग्स जो है वो फिनिश हो गए, नेगेटिव में चले गए. सो दिस इज नॉट द पॉसिबिलिटी. सो यू हैव ओनली 16 रोज. And for the 16 rows, you can find the number of logs in the first row. So if you take number of rows as 16, there will be 5 logs in the uppermost row. Is it okay? Is it okay? Any problem?
एनी डाउट बेटा? ओके नाउ देयर आर मेनी अदर मेथड टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. हम किसी क्वेश्चन में ये फॉर्मूला लगा रहे हैं, किसी में नेचुरल नंबर का सम लग सकता है, किसी को किसी भी वे में आप सॉल्व कर सकते हो. डिफरेंट बुक्स हैव डिफरेंट सॉल्यूशन. तो अगर आप ध्यान से रीड करके अपने इक्वेशंस बनाते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी. आप डिस्टेंस यहाँ पे आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला भी लगा सकते थे, वहां से भी पता चल जाता, आंसर सेम ही आ जाता वहां से भी. ठीक है, नेक्स्ट देखो. ये जो पोटैटो रेस वाला क्वेश्चन है ये भी काफी बार आया हुआ एग्जाम में. इफ यू सी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, आपको कहते हैं एक पोटैटो रेस है. यहाँ देखो मैं ऐसे बताती हूँ आपको. यहाँ पे ना, यहाँ पे बकेट है, यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे पोटैटो प्लेस है हर थोड़े थोड़े गैप पर. वो गैप भी गिवन है, मैं बता देती हूँ. ठीक है, पहला जो फर्स्ट पोटैटो है वो 5 मीटर के गैप पे है, जो नेक्स्ट पोटैटो है वो 3 मीटर के गैप पे है, फिर जो नेक्स्ट है वो 3 मीटर के गैप पे है, और 10 पोटैटोज इस वे में रखे हुए हैं. ठीक है, तो ये फर्स्ट वाला, ये टू, ये जो जो यहाँ पे है कंपटीशन में पार्टिसिपेंट है, इसने क्या करना है, ही हैज टू पिक द फर्स्ट पोटैटो फ्रॉम हियर एंड ही हैव टू कम बैक एंड पुट द पोटैटो इन दिस बकेट. ठीक है, तो अब यहाँ से देखो, ये यहाँ से 5 गया 5 वापिस आया. ठीक है, तो हम लिखना चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं कि इसने डिस्टेंस कितना कवर किया है, 2 times 5. फिर सेकेंड पोटैटो के लिए ये पहले 5 गया फिर 3 गया फिर वापस आया, तो टोटल डिस्टेंस कितना कवर किया है, 8, 2 times 8. थर्ड के लिए यहां से लेके यहां तक गया, 5 + 3 + 3 दैट इज 11. ठीक है, इज इट ओके? इस तरह से 10 potatoes उसने यहां से 10th वाला पोटैटो उठाना है. यह लास्ट टर्म निकालनी है. अब आप बोलो लास्ट टर्म कैसे आएगी, लास्ट टर्म कैसे आएगी, जल्दी बताओ. हाँ जी, यहां क्या आएगा, 10th term. अब 10th term 8 10 आप निकाल सकते हो. फर्स्ट टर्म गिवन है, सेकेंड टर्म गिवन है, थर्ड टर्म गिवन है, आप 10th term निकाल सकते हो. अब ये क्या हो जाएगी, जो 10th term आएगी उसका भी आपने क्या कर देना, ट्वाइस कर देना. तो हम यहाँ से क्या करते हैं, 2 common ले लेते हैं, 5 + 8 + 11 + 10th term. ठीक है, चलो 10th term निकाल के दिखाओ सारे. 10th term फाइंड करो जल्दी से. 10th term का फॉर्मूला आपको पता ही है, a10 a+9d होता है. करो सॉल्व करो, मुझे बताओ जरा क्या आएगा. और अगर नहीं भी सॉल्व करनी तब भी हो जाएगा. देखो इधर 10 terms है टोटल, n/2 2a + n-1 × d. नहीं भी करते हो तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं, 2 से 2 कैंसिल, n आ गया, n का मतलब है 10, a का मतलब क्या है, 5, n का मतलब क्या है, 10, 9 आ गया, d कितना है, 3. सॉल्व कर लो, 10 + 27 37, 370 meter आंसर आ. Yes, anyone having any doubt in this? Yes, bachche. Any doubt? ये clear है आपको? Actually, आप निकालना चाहो तो a 10 निकाल सकते हो, नहीं निकालना then it's okay, you will write it as 10th term. So n will be your 10, you will directly apply the formula, the distance is 370 meter he will cover to pick up all the 10 potatoes. बस कंडीशन ये है कि एक पोटैटो एट अ टाइम पिक करना है. क्लियर? अरमान, हां जी, क्लास लीव हो गई थी आपकी? यस मैम. और मैम ये भी था कि अगर हम ए को 10 लिख दे, इसको A को लिख सकते हो, फिर वहां पे लास्ट टर्म निकालनी पड़ेगी. 10th टर्म निकाल लो फिर मल्टीप्लाई कर दो, चल जाएगा. ओके मैम, मैंने एक्चुअली 10th टर्म नहीं निकाली ना, तो मैंने तो डायरेक्ट लिख दिया ट्वाइस,
तो 10 का ट्वाइस नहीं कर सकते, यू हैव टू फाइंड द 10th टर्म फर्स्ट. तो 10th टर्म निकाल के पुट कर दो, फिर आप कर सकते हो अपनी मर्जी से जो करना चाहो, वो भी चलेगा, आंसर सेम आएगा. एक क्वेश्चन और है, नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट एक्सरसाइज का, उसके बाद फिर बेल हो जाएगी, एक क्वेश्चन और डिस्कस हो जाएगा, देख लेते हैं. चलो 5.4 एक्सरसाइज है, आपको कहता है इस एपी की कौन सी टर्म जो है दैट विल बी नेगेटिव. मैंने आपको ये बताना था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन. आपको ये पता है, देखो इधर आपने नंबर लाइन पे देखा है, राइट साइड पे पॉजिटिव नंबर होते हैं, सेंटर में जीरो होता है और लेफ्ट साइड पे नेगेटिव नंबर होते हैं. अगर कहीं पे जीरो आ जाता है तो ऑब्वियसली जीरो के बाद जो नेक्स्ट नंबर आएगा वो नेगेटिव आएगा. तो इसके दो मेथड है, या तो आप ए एन के साथ जीरो कंपेयर कर लो कि कौन से नंबर की टर्म जीरो आ रही है. एन जो आएगा, जैसे सपोज करो 30 आ गया, तो 30 के बाद नेक्स्ट टर्म क्या आएगी, 31. 31st टर्म विल बी योर फर्स्ट नेगेटिव टर्म. एक तो ये मेथड है, या दूसरा मेथड है कि आप ए एन को डायरेक्ट लेस देन जीरो लेके चलो. तो मैं आपको दोनों बता देती हूँ, ठीक है, आप कर लेना अपनी मर्जी से. ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी इक्वल टू जीरो, फर्स्ट टर्म इज 121, एन यू हैव टू फाइंड एंड द डिफरेंस इज माइनस 4. सॉल्व कर लो इसे, डिवाइड नहीं हो रहा, डिवाइड नहीं हो रहा, यहां पर कटिंग प्रॉपर नहीं हो रही, डेसिमल में आ रहा है, 3, 4, 3 is 12, ये डिवाइड नहीं होता, 25. तो यहां से क्या आ जाएगा, 31.25 इज इक्वल टू एन, ये आ गया. इसका मतलब जो 31.25 टर्म है वो जीरो है, इसका मतलब नेक्स्ट टर्म, एक्चुअली इट इज इन डेसिमल, तो हम ये नहीं कह सकते कि इसकी कोई भी टर्म जीरो होगी,